सभी किसान भाइयों को राम राम नमस्कार। किसान भाइयों, थोड़ी सी खुशी की बात मेरे को नज़र आई है और वो मौसम अपडेट को लेकर के है। मौसम में कुछ इस प्रकार का बदलाव नज़र आया है कि मध्य रात्रि या उसके आसपास में हरियाणा, दिल्ली यहाँ पे बारिश की संभावना है। आज 23 अगस्त शाम के 6:30 बजे हैं। इस समय की मौसम अपडेट के अनुसार आज रात और कल में आपका मौसम कैसा रहेगा। अगर मैं इस समय की बात करूं तो इस समय उत्तर प्रदेश का गाजियाबाद, बागपत, मेरठ, हापुड़, बुलंदशहर और नोएडा, इसमें हल्की फुल्की बूंदाबांदी की संभावना इस समय बनी हुई है। कुछ एक बारिश का क्रम इस समय चला है बरेली, मेलाती, शाहजहाँपुर, चंदौसी, बदायूं इसके आसपास में, और अच्छी बारिश हो रही है इस समय। वो है आपका बाराबांकी, रामनगर, फतेहगढ़, हैदरगढ़, रायबरेली, फैजाबाद, अयोध्या, गोंडा, बलरामपुर, श्रीवस्ती, तुलसीपुर और कानपुर, उन्नाव, अकबरपुर, वाराणसी और भदोही, प्रतापगढ़, सुल्तानपुर, शाहगंज, आजमगढ़, जौनपुर, गाजीपुर, इन जगहों पे इस समय उत्तर प्रदेश में अच्छी बारिश की हम संभावना मानते हैं कि यहाँ पे चली हुई है। हल्की बूंदाबांदी या बारिश कुछ मध्य प्रदेश में भी हो रही है, जिसमें भिंडू, मुरैना, सबलगढ़, श्यामपुर, मोहाना, श्योपुर, शिवपुरी, गोरस यहाँ पे, और कुछ एक बूंदाबांदी इसमें गुना, लुकवासा, ईसागढ़ यहाँ पर भी, अशोकनगर के आसपास भी संभावित है। आगे मौसम में क्या बदलाव आएगा, तो आगे चल के जो मौसम की गतिविधियां किसान भाइयों, इसमें आज मध्य रात्रि या इसके आसपास में हरियाणा में बारिश की संभावना बनती नजर आ रही है। कुछ एक इस समय के अपडेट के अनुसार जो बारिश इस समय उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश में हो रही है, ये बारिश थोड़ी सी आगे बढ़ेगी। जो मध्य प्रदेश वाली बारिश है, ये बारिश आगे बढ़ेगी धौलपुर, करौली, इडौन, लालसोट, बयाना, भरतपुर, अलवर, कामा, तिजारा, बांदीकुई, शाहपुरा इसकी तरफ बढ़ेगी, और ये बढ़ती बढ़ती थोड़ी सी हरियाणा की तरफ भी बढ़ेगी, जिसमें संभावना ये है कि हरियाणा का नूंह है, ओडल है, पलवल है, फरीदाबाद है, गुरुग्राम है और दिल्ली है, इसमें आज मध्य रात्रि के आसपास में हल्की बारिश या बूंदाबांदी की संभावना बनती नजर आ रही है। हरियाणा का रेवाड़ी, झज्जर, रोहतक यहाँ तक भी बारिश की संभावना है। साथ ही साथ में आपका सोनीपत, पानीपत और इसके साथ में आपका कुछ एक जींद का हिस्सा भी होगा, कुछ एक हिस्सा आपका हिसार और फतेहाबाद का, जो बरवाड़ा है, उचाना है, नरवाना है, ये जो हिस्से हैं यहाँ तक हल्की बारिश पहुँच सकती है। ये मध्य रात्रि के बाद में पहुँचेगी और धीरे धीरे करके ये पहले दिल्ली पर आएगी 12 बजे के आसपास में, 12:30 बजे के आसपास में, फिर ये थोड़ा आगे बढ़ेगी और ये हरियाणा के जो मैंने ज़िले बताए हैं इनसे होती हुई ये पंजाब की तरफ बढ़ेगी, यानी पूर्व से पश्चिम की तरफ चलेगी, फतेहाबाद, हिसार के कुछ हिस्से, और फिर ये पहुँचेगी आपका पंजाब है जो मनसा और जाखड़ है, बठिंडा है, डबवाड़ी है, इसकी तरफ पहुंचने का अनुमान है किसान भाइयों। लेकिन जितनी आगे ये बारिश जाएगी उतनी ही बारिश की जो तीव्रता है वो कम होती चली जाएगी। धीरे धीरे इसमें बारिश की गतिविधियां कम हो जाएंगी, आगे चल के केवल बादलवाई पहुंचेगी। अगर उत्तर प्रदेश की बात करूं तो उत्तर प्रदेश में जहां अब बारिश हो रही है यहाँ पर बारिश रुक जाएगी। मध्य रात्रि के आसपास में ये बारिश पश्चिमी उत्तर प्रदेश, सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, मुरादाबाद, खतौली और बागपत है आपका, इनके आसपास में चली जाएगी ये बारिश आगे चल के। पंजाब में कोई विशेष बारिश की प्रक्रिया आज रात को नज़र नहीं आ रही है, बहुत थोड़े एरिया पर बारिश की संभावना है आज रात और कल में। हरियाणा पर इसके बाद में कल सुबह कुछ एक बूंदाबांदी अम्बाड़ा, पंचकुला, यमुनानगर इसकी तरफ भी हो सकती है। राजस्थान की अगर मैं बात करूं
तो राजस्थान के बहुत कम हिस्से पर बारिश या बूंदाबांदी की संभावना फिलहाल नजर आ रही है किसान भाइयों। मैं राजस्थान का हमने जो बताया है ये बारिश का क्रम, ये अभी मध्य रात्रि से पहले ही आपके यहाँ पर हल्की बारिश हो सकती है, जो हमने आपको जिले बताए हैं, जिसमें आपका माधोपुर, सवाई माधोपुर है, करौली है, लालसोट, हिडोन, दौसा, धौलपुर, बयाना, भरतपुर, कामा, तिजारा, अलवर, शाहपुरा और ये जयपुर तक का हिस्सा हो सकता है इसमें शामिल, यहाँ तक। और इसके अलावा थोड़ी बहुत बारिश या बूंदाबांदी जो पहुँचेगी वो टोक, उनियारा, देवली यहाँ पर भी हो सकती है। सागौर पर भी, सागानेर पर भी कुछ एक बूंदाबांदी की संभावना बन सकती है, लेकिन ज़्यादा बड़े हिस्से पर बारिश की संभावना नहीं है किसान भाइयों। राजस्थान का जो मध्य प्रदेश से लगते हिस्से हैं, विशेष रूप से ग्वालियर के आसपास के हिस्से, इसमें बारिश की संभावना अभी मध्य रात्रि से पहले है, लेकिन ये हल्की बारिश है, ज़्यादा अच्छी बारिश नहीं है किसान भाइयों। फिर रात्रि में बूंदाबांदी होगी हरियाणा में, जो हमने बताई है इसके अनुसार, और कल सुबह लगभग पूरे हरियाणा का, पंजाब का, राजस्थान के ज़्यादातर हिस्सों का और उत्तर प्रदेश का, यहाँ पे मौसम शुष्क नज़र आएगा। कुछ एक बारिश या बूंदाबांदी की संभावना उत्तर प्रदेश में टुकड़ों में, या बूंदाबांदी हो सकती है या बादलवाई हो सकती है, टुकड़ों में कल दिन भर चलने का अनुमान है। पूरे उत्तर प्रदेश में एक दो जगह पे बिजली गिरने जैसी संभावनाएं बन सकती हैं। विशेष रूप से जो बिजली गिरने की संभावना है वो रामपुर, अमरोहा, मुरादाबाद, पीलीभीत, इसके आसपास में कल दोपहर बाद बिजली गिरने की संभावना भी बन सकती है। अलर्ट जारी किया गया है। अगर हम कल देर शाम की बात करें तो देर शाम को, या इस समय की बात करें तो इस समय फिर से जो गाजियाबाद है, नोएडा है, इसके आसपास में हल्की बारिश या बूंदाबांदी की संभावना फिर से बन जाएगी। ये चलेगा किसान भाइयों, आपका मौसम का पूर्वानुमान है, अपडेट है। और हरियाणा में रात को मौसम खराब होगा, कुछ एक राजस्थान में होगा और पंजाब में बहुत कम होगा। कल दोपहर बाद या कल रात को राजस्थान के कुछ हिस्सों पर बारिश की संभावना है। वो यही हिस्से हैं जो हमने बताए हैं। करौली है, सवाई माधोपुर है और आपका उनियारा है, भीलवाड़ा है, कोटा बूंदी, बारा, झालावाड़ और आपका टोक, ये जो देवली है, ये जो हिस्से हैं, यहाँ पे कल रात को भी मौसम में बदलाव की संभावना है। तो किसान भाइयों, अगर भगवान ने चाही ये अपडेट ना बदले तो आपको आज रात को हरियाणा में बारिश की संभावना है। पलवल, ओडल, फरीदाबाद, गुरुग्राम और मेवात, झज्जर, रोहतक, सोनीपत, पानीपत, रेवाड़ी, कुछ एक दादरी का हिस्सा भी हो सकता है। फिर आगे चल के जींद का हिस्सा आएगा, कुछ एक हिस्सा आपका हिसार और फतेहाबाद का भी है। तो यहाँ पर हल्की बूंदाबांदी हो सकती है आज रात्रि में, या थोड़ी सी बारिश हो सकती है। अच्छी बारिश की संभावना कम है। जैसे जैसे ये बादल आगे बढ़ेंगे वैसे वैसे बारिश की संभावना कम रह जाएंगी, बारिश हल्की पड़ती चली जाएगी। तो जो बहादुरगढ़ के आसपास बारिश होगी वो फतेहाबाद में नहीं होगी। बीच बीच में कहीं कहीं पर तेज बारिश की संभावनाएं बन सकती है। तो मेरी भगवान से प्रार्थना यही है कि आज का जो मौसम है, जो अपडेट है, ये किसी भी तरीके से ना बदले और मेरे किसान भाइयों को बारिश मिल जाए। राजस्थान के जिन हिस्सों पर हमने बारिश बताई है वहाँ भी हल्के से मध्यम बारिश की संभावना है। उत्तर प्रदेश के जो जिले हमने बताए हैं इस समय, जो आपका रायबरेली वगैरह, प्रतापगढ़, जौनपुर, गाजीपुर, आजमगढ़, अकबरपुर, खलीलाबाद, बस्ती, नवगढ़, अयोध्या, प्रयागराज, वाराणसी, यहाँ पे इस समय अच्छी बारिश हो रही है। अच्छी बारिश से ये धीरे धीरे आगे बढ़ जाएगी। तो ये किसान भाइयों अगले 24 घंटे की मौसम अपडेट आज रात को और कल। फिर कल आपका मौसम शुष्क और साफ नजर आएगा। तो मिलते हैं शाम को 8:30 बजे लाइव कार्यक्रम में, बातें के मौसम के बोरे कराएंगे। जय वीडियो अच्छी लगे तो शेयर कर दीजिए।